मेरी पसंदीदा कविताओं की काव्य पाठ श्रृंखला में आज आप सुनिए हिंदी की सुपरिचित कवित्री सौम्या सुमन की कुछ प्रेम कविताएं। उनकी पहली कविता का शीर्षक है तुम्हारी अनुपस्थिति में। मैं जो तुम्हारी अनुपस्थिति में भी चलती जा रही तुम्हारे साथ, तुम्हारी प्रत्याशित उपेक्षाओं में प्रेम के बियावान को पार करती, नहीं जानती दिशाएं। मैं जो तुम्हारी अनुपस्थिति में भी चलती जा रही तुम्हारे साथ, तुम्हारी प्रत्याशित उपेक्षाओं में प्रेम के बियावान को पार करती, नहीं जानती दिशाएं। ईश्वर जानता है इस भयावह सन्नाटे में कितने ही मौन एक दूसरे से टकराते हैं। ईश्वर जानता है, ईश्वर जानता है इस भयावह सन्नाटे में कितने ही मौन एक दूसरे से टकराते हैं। कितनी ही खारिज याचनाएं अपनी आवृत्ति पर घूमती रहती हैं। प्रायश्चित की सुदीर्घ अवधि के बाद भी रहस्यपूर्ण है ऐसी यात्राएं। ईश्वर जानता है, ईश्वर जानता है इस भयावह सन्नाटे में कितने ही मौन एक दूसरे से टकराते हैं। कितनी ही खारिज याचनाएं अपनी आवृत्ति पर घूमती रहती हैं। प्रायश्चित की सुदीर्घ अवधि के बाद भी रहस्यपूर्ण है ऐसी यात्राएं। सुनो, प्रेम करने वाली औरतें भी पृथ्वी की परिक्रमा करते थकती हैं, जानते हो ना। सुनो, प्रेम करने वाली औरतें भी पृथ्वी की परिक्रमा करते थकती हैं, जानते हो ना। अब जब तुम आओ, प्रतिबिंब पर जमे गर्द को हटाकर आना और देखना। अब जब भी तुम आओ, प्रतिबिंब पर जमे गर्द को हटाकर आना और देखना। मेरी थकान को मेरे चेहरे पर नहीं, उन सड़कों पर पढ़ना जहां कुछ सूखे फूल अब तक पड़े हैं। समय की उन विवाहियों में पढ़ना जिनसे रिस रहा स्मृतियों का गाढ़ा लहू। मेरी थकान को मेरे चेहरे पर नहीं, उन सड़कों पर पढ़ना जहां कुछ सूखे फूल अब तक पड़े हैं। समय की उन विवाहियों में पढ़ना जिनसे रिस रहा स्मृतियों का गाढ़ा लहू। मुझे यकीन है मेरे जीवन के अंतिम क्षणों में तुम एक बार जरूर आओगे मेरे पास। मुझे यकीन है, मुझे यकीन है मेरे जीवन के अंतिम क्षणों में तुम एक बार जरूर आओगे मेरे पास। तब बताऊंगी तुम्हें आखिरी सच। मैंने प्रेम में तुम्हारे असमंजस को सहेजा, मैंने प्रेम में तुम्हारे असमंजस को सहेजा और अपनी प्रिय सखी से कहा, जहां असमंजस है वहां प्रेम नहीं, जहां प्रेम है वहां असमंजस कैसा। कुछ भी नहीं सहेज पाए हम, कुछ भी नहीं सहेज पाए हम। मेरे प्रिय, भरोसा रखना, विदा के अंतिम क्षणों में कोई झूठ नहीं बोलता। आज इस नीम बेहोशी में भी मैं अपनी नींद, रात और चांद के अदृश्य वार्तालाप तुम्हें सुनाना चाहती हूं। मेरे प्रिय, भरोसा रखना, विदा के अंतिम क्षणों में कोई झूठ नहीं बोलता। आज इस नीम बेहोशी में भी मैं अपनी नींद, रात और चांद की अदृश्य वार्तालाप तुम्हें सुनाना चाहती हूं। मैं सुनाना चाहती हूं अपनी वो बातें जो अब तक तुमसे नहीं कहीं। तुम जानते हो, उन बातों के भीतर तुम ही तो थे, सिर्फ तुम जानते हो, उन बातों के भीतर तुम ही तो थे, सिर्फ तुम।
मेरे प्रिय, भरोसा रखना, विदा के अंतिम क्षणों में कोई झूठ नहीं बोलता। तुम जानते हो, उन बातों के भीतर तुम ही तो थे, सिर्फ तुम, सिर्फ तुम। और अब सुनिए सौम्या सुमन की एक और कविता। कविता का शीर्षक है निर्गुण प्रेम यह। प्रीत कैसी, कैसा है ये विस्मय कि अक्सर मैं पाती हूं तुम्हें तभी जब गुजरती है देह किसी अंधेरी सुरंग से। बियावान से गुजरती आत्मा हर बार जब जब टकराती पाषाण से उमकता है तब सागर आकाश तक। प्रीत कैसी, कैसा है ये विस्मय कि अक्सर मैं पाती हूं तुम्हें तभी जब गुजरती है देह किसी अंधेरी सुरंग से। बियावान से गुजरती आत्मा हर बार जब जब टकराती पाषाण से उमगता है तब सागर आकाश तक। मेरे आप्यायित उत्स तुम नहीं हो कहीं भी भौतिक की परिभाषा से परे। मेरे तुम, मेरे आप्यायित उत्स तुम नहीं हो कहीं भी भौतिक की परिभाषा से परे। मेरे तुम, फिर भी महक उठती है देह मोगरे सी जब कभी महसूस करती हूं बंद आंखों से तुम्हें। रस रूप गंध सभी आ जाते हैं हरहराते जल प्रवाह की तरह। जब कभी महसूस करती हूं बंद आंखों से तुम्हें, रस रूप गंध सभी आ जाते हैं हरहराते जल प्रवाह की तरह। उस पल उभरता है एक बिंब दूर, मेरी आत्मा की परछाई के करीब पानी पर। उस पल उभरता है एक बिंब दूर, मेरी आत्मा की परछाई के करीब पानी पर। खुली आंखों से तलाशती हूं तुम्हें, पर देखो प्रिय, इस प्रकंपन से, स्पर्श की जल उर्मियों से वो बिंब हो जाता है छितर बितर। पर देखो प्रिय, इस प्रकंपन से, स्पर्श की जल उर्मियों से वो बिंब हो जाता है छितर बितर। भूल जाती हूं कि नहीं देखे जा सकते खुली आंखों से आवारा से सपने। भूल जाती हूं कि नहीं देखे जा सकते खुली आंखों से आवारा से सपने। तुमने कहा था कभी कि देह के बिना अधूरा है प्रेम। तुमने कहा था कभी, तुमने कहा था कभी कि देह के बिना अधूरा है प्रेम। नहीं मानती मैं, पर आसक्ति, प्रेम, विवलता सब कुछ अंतर्निहित एक आर्तनाद सुनाती रहती है। भीतर बहती एक नदी, सब कुछ अंतर्निहित एक आर्तनाद सुनाती रहती है। भीतर बहती एक नदी उन अस्फुट धारा में। सुनती रहती हूं मौन क्रंदन समतल पर और ढलानों पर उसका आवेग सारा। सुनती रहती हूं मौन क्रंदन समतल पर और ढलानों पर उसका आवेग सारा। हर रात यूं ही सुलाती रही थपकी देकर उस नदी को। हर रात यूं ही सुलाती रही थपकी देकर उस नदी को। और अनवरत बहती रही, कभी सोती कभी जागती रही नदी भीतर कहीं। और अनवरत बहती रही, कभी सोती कभी जागती रही नदी भीतर कहीं।
और अब सुनिए सौम्या सुमन की एक और कविता। कविता का शीर्षक है वहां एक नदी बहती थी। एक नदी बहती थी शहर के बीचों बीच। मुझे याद है छोटा सा शहर था वो, और बहुत बड़ी थी नदी। हम नदी के पास बैठते चुपचाप, प्रेम में आकंठ डूबे, नदी की गीली पीठ पर लिखते एक दूसरे का नाम। नदी हम में गाती, हम नदी को गाते। उसके आकाश हरी पहाड़ियों, पेड़ों के प्रतिबिंब वाले नीले हरे जल में हम भीगते जाते। नदी हम में गाती, हम नदी को गाते। उसके आकाश हरी पहाड़ियों, पेड़ों के प्रतिबिंब वाले नीले हरे जल में हम भीगते जाते। अतिशय प्रेम में ईर्ष्या कौंधती कभी। कई बार हमारे झगड़े होते, कई बार हम एक दूसरे को धिक्कारते। हम जो सपनों से भरे थे कई कई बार टूटते हम अतिशय प्रेम में। अतिशय प्रेम में ईर्ष्या कौंधती कभी। कई बार हमारे झगड़े होते, कई बार हम एक दूसरे को धिक्कारते। हम जो सपनों से भरे थे कई कई बार टूटते हम। पर नदी ठहरी होती थी भीतर, सुनती रही थी चुपचाप हमारे अनर्गल प्रलाप, देखती थी हमारे द्वंद्व। पर नदी ठहरी होती थी भीतर, सुनती रही थी चुपचाप हमारे अनर्गल प्रलाप, देखती थी हमारे द्वंद्व। प्रेम से भरी उदासियों को जब भी आवारा छोड़ा हमने, नदी उसे आत्मसात करती, हमें छूटने और डूबने से बचाती। प्रेम से भरी उदासियों को जब भी आवारा छोड़ा हमने, नदी उसे आत्मसात करती, हमें छूटने और डूबने से बचाती रही। धीरे धीरे शहर बड़ा होता गया, बड़ा, बहुत बड़ा। तब सिकुड़ने लगी थी नदी, टकराने लगी थी मछलियां आपस में। धीरे धीरे शहर बड़ा होता गया, बड़ा, बहुत बड़ा। तब सिकुड़ने लगी थी नदी, टकराने लगी थी मछलियां आपस में। अब गीत नहीं, मछलियों का कोहराम सुनाई देता, जैसे नदी भूल चुकी हो गाना। नदी अब नदी नहीं थी, पता चला लौटना चाहती थी वो। नदी अब नदी नहीं थी, पता चला लौटना चाहती थी वो। और एक दिन उसने स्वयं घोषणा की अपने खाली होने की, मानो उसके बने रहने का अनुबंध हो चुका था खत्म। नदी अब नदी नहीं थी, नदी अब नदी नहीं थी, पता चला लौटना चाहती थी वो। और एक दिन उसने स्वयं घोषणा की अपने खाली होने की, मानो उसके बने रहने का अनुबंध हो चुका था खत्म। अब कोई लहर, कोई गीत नहीं, अब कोई लहर, कोई गीत नहीं। हमारे लिए हादसा था ये, और शहर के लिए ये एक उदासी से भरी घटना। अब कोई लहर, कोई गीत नहीं, हमारे लिए हादसा था ये, और शहर के लिए ये उदासी से भरी एक घटना। हम एक दूसरे से कतरा कर निकल चुके थे बहुत दूर, हम एक दूसरे से कतरा कर निकल चुके थे बहुत दूर। विन्यस्त प्रेम, पीड़ाएं, शिकायतें, घृणा, सर्वस्व विसर्जित कर चुके थे हम। विन्यस्त प्रेम, पीड़ाएं, शिकायतें, घृणा, सर्वस्व विसर्जित कर चुके थे हम। और हमें
बहुत दूर जा चुकी थी नदी, और हमसे बहुत दूर जा चुकी थी नदी। अब लोग नदी नहीं, शहर और मछलियों के बारे में सोच रहे थे। अब लोग नदी नहीं, शहर और मछलियों के बारे में सोच रहे थे। और अब सुनिए सौम्या सुमन की कुछ छोटी कविताएं। कविता का शीर्षक है प्रमाण पत्र। विषाद भरे ब्लैक एंड व्हाइट दृश्यों के भीतर तुम्हारी मूक उपस्थिति जीवन है। तुम्हारी आहट सांसें और एक सहमी उदास चुप्पियों में एक पत्ते का हिलना, प्रेम की विनम्र घोषणा, यह मेरा भरम। विषाद भरे ब्लैक एंड व्हाइट दृश्यों के भीतर तुम्हारी मूक उपस्थिति जीवन है। तुम्हारी आहट सांसें और एक सहमी उदास चुप्पियों में एक पत्ते का हिलना, प्रेम की विनम्र घोषणा, यह मेरा भरम। सुनो, इस भयावह समय में नहीं रहना चाहिए अब और चुप। सुनो, इस भयावह समय में नहीं रहना चाहिए अब और चुप। जब तक ये जीवन है मैं बार बार थाह लेती रहूंगी तुम्हारी, जब तक ये जीवन है। सुनो, इस भयावह समय में नहीं रहना चाहिए अब और चुप। जब तक ये जीवन है मैं बार बार थाह लेती रहूंगी तुम्हारी, और वही अंतिम प्रमाण होगा हमारे बचे होने का, और वही अंतिम प्रमाण होगा हमारे बचे होने का। सौम्या सुमन की अगली कविता है आइसोलेशन एक कमरा। दिसंबर की इस सर्द सुबह खिड़की पर जमी है अनिश्चितताओं की ओस। दिसंबर की इस सर्द सुबह खिड़की पर जमी है अनिश्चितताओं की ओस। धुंधलाए शीशे पर तर्जनी के पोर से लिखती मिटाती हूं तुम्हारा नाम। सहमी आवाज से भीतर बुदबुदाती हूं प्रतिबद्धताएं। हवा में तैरते बिखरे अक्षर बटोरती फिर से आकाश के सफेद पन्ने पर लिखना चाहती हूं तुम्हारा नाम। दिसंबर की इस सर्द सुबह खिड़की पर जमी है अनिश्चितताओं की ओस। धुंधलाई शीशे पर तर्जनी के पोर से लिखती मिटाती हूं तुम्हारा नाम। सहमी आवाज से भीतर बुदबुदाती हूं प्रतिबद्धताएं। हवा में तैरते बिखरे अक्षर बटोरते फिर से आकाश के सफेद पन्ने पर लिखना चाहती हूं तुम्हारा नाम। इस अप्रिय एकाकी में, इस नीरव क्षण में कितना जरूरी था तुम्हारे होठों से उच्चारित होता मेरा नाम। इस अप्रिय एकाकी में, इस नीरव क्षण में कितना जरूरी था तुम्हारे होठों से उच्चारित होता मेरा नाम। हवाएं दे जाती संदेश मुझे और मेरा ही नाम सहला जाता मेरी उदासियां, और मेरा ही नाम सहला जाता मेरी उदासियां। इस भयावह समय में कितना जरूरी था मृत कुएं की भीत पर उस बिरवे को जीवित बने रखना। इस भयावह समय में कितना जरूरी था मृत कुएं की भीत पर उस बिरवे को जीवित रखना, जिसकी
पत्तियां मेरे लिए जीवन रक्षक औषधि थीं। घुप बियावान में जहां सांसों की लड़ाई चल रही, अंधेरे सन्नाटे उतारू मरने मारने पर, इस घुप बियावान में जहां सांसों की लड़ाई चल रही, अंधेरे सन्नाटे उतारू मरने मारने पर, अपना नाम सुन किलक उठती मैं किसी बच्चे की तरह, और इस तरह स्थगित हो जाती मेरी मृत्यु। सौम्या सुमन की एक और कविता सुनिए। कविता का शीर्षक है जहां तुम नहीं थे। जहां तुम नहीं थे एक खालीपन था, गहरे पग चिन्ह लिए दूर तक रेत थी, और कुछ भी नहीं था। जहां तुम नहीं थे एक खालीपन था, गहरे पग चिन्ह लिए दूर तक रेत थी, और कुछ भी नहीं था। जहां मैं थी वहां मैं नहीं थी। बची हुई नमी के लिए लुप्त होती एक नदी थी, और कुछ भी नहीं था। जहां मैं थी वहां मैं नहीं थी। बची हुई नमी के लिए लुप्त होती एक नदी थी, और कुछ नहीं था। जहां तुम थे एक खालीपन था, गहरे पग चिन्ह लिए दूर तक रेत थी, और कुछ नहीं था। जहां हम थे वहां कुछ नहीं के शोर के भीतर नदी पेड़ फूल और चिड़ियों की भाषा में था अवगुंठित प्रेम। जहां हम थे वहां कुछ नहीं के शोर के भीतर नदी पेड़ फूल और चिड़ियों की भाषा में था अवगुंठित प्रेम। और अब सुनिए सौम्या सुमन की एक और छोटी सी कविता। कविता का शीर्षक है असमाप्त कविता। बारिश के बाद एक दिन खिड़की से बादलों को देखते इस बात पर हैरानी हुई थी। बारिश के बाद एक दिन खिड़की से बादलों को देखते इस बात पर हैरानी हुई थी कि जब मैं दुख लिख रही थी, जब मैं आह्लाद लिख रही थी, जब विह्वलता पिघल रही थी, जब शब्द बीत चुके थे, जब नदी झील पहाड़ और प्रेम स्मृति से लुप्त हो रहे थे, मेरी असमाप्त कविता में शामिल था उसका नाम। बारिश के बाद एक दिन खिड़की से बादलों को देखते इस बात पर हैरानी हुई थी कि जब मैं दुख लिख रही थी, जब मैं आह्लाद लिख रही थी, जब विह्वलता पिघल रही थी, जब शब्द बीत चुके थे, जब नदी झील पहाड़ और प्रेम स्मृति से लुप्त हो रहे थे, मेरी असमाप्त कविता में शामिल था उसका नाम।